नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके लिए जियो टाइपिंग टेस्ट का शेड्यूल लेके आ गया हूँ। जी हाँ दोस्तों, इससे पहले भी मैं आपके लिए एक वीडियो बना चुका हूँ दोस्तों। अगर वो आपने नहीं देखी है तो देख सकते हैं। दोस्तों, पहले वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आपके जो टाइपिंग टेस्ट के जो एडमिट कार्ड है दोस्तों, वे आ चुके हैं और आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कैसे करें, सब कुछ आपको उस वीडियो में बता दिया गया है कि आप अपने मोबाइल से अपने एडमिट कार्ड को टाइपिंग टेस्ट के लिए कैसे जो है वो डाउनलोड करें। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हो तो आप देख सकते हैं चैनल पर जाके, वीडियो में वो आपको वीडियो मिल जाएगी। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके लिए जो HPSSC ने अभी जो शेड्यूल जारी किया है दोस्तों, ये सभी के रोल नंबर आपके सभी के इस वीडियो में शो हो जाएंगे। दोस्तों, आपको कोई PDF डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। आप इस वीडियो को ध्यान से देखना है दोस्तों। आपको अपने रोल नंबर को ध्यान से देखना है, जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि आपकी जो टाइपिंग है उसकी तिथि क्या है, किस डेट को आपकी टाइपिंग है। तो दोस्तों, हम आ चुके हैं डेट वाइज शेड्यूल ऑफ टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर ऑफिस असिस्टेंट, जिसका पोस्ट कोड 817 है। दोस्तों, आप देख सकते हैं स्टार्टिंग के रोल नंबर, जो कि रोल नंबर है 817 000004 से लेके। और दोस्तों, अब मैं आपको यहाँ पे धीरे धीरे स्क्रॉल करूँगा, और आपको यदि आपको लगता है कि मेरा रोल नंबर आ गया है तो आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं। दोस्तों, मैं बिल्कुल स्लो इसको स्क्रॉलिंग करूँगा और आप अपना रोल नंबर यहाँ पे देख लीजिए और आपको डेट भी बता दी जाएगी। दोस्तों, ये जो आप रोल नंबर आपको दिखाई दे रहे हैं, इनकी जो टाइपिंग है वे है 14/7/2021 को, ठीक है। लेकिन दोस्तों, टाइमिंग जो है वो आपको तो वो एडमिट कार्ड पे ही पता चलेगी। यहाँ तक दोस्तों 636 तक रोल नंबर 4 से लेके ये जो 636 है यहाँ तक दोस्तों आपकी जो टाइपिंग है ये 14/7/2021 को है। किसी भी समय जब दोस्तों टाइमिंग आपका जो है वो एडमिट कार्ड पर ही पता चलेगा। नेक्स्ट दोस्तों, यहाँ से चलते हैं 637 कास्ट में यहाँ से, और ये जो रोल नंबर आपको दिखाई दे रहे हैं दोस्तों, ये 15/7/2021 को इन स्टूडेंट की टाइपिंग, ठीक है, देख सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों 808 पे ये ख़त्म हो गई, देख सकते हैं यहाँ पे 8808, यहाँ पे 15/7/2021 वाले भी समाप्त हो चुके हैं। अब दोस्तों नेक्स्ट स्टार्ट हुए हैं 835 से। तो दोस्तों, ये जो 835 वाले इनकी जो टाइपिंग है ये 16/7/2021 को है। आप देख सकते हैं दोस्तों, आप वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं। वैसे तो मैं बिल्कुल स्लो स्क्रॉलिंग कर रहा हूँ, लेकिन आप वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, ये यहाँ पे समाप्त हो गया 153 पर, और नेक्स्ट है 154 से स्टार्ट है। और ये जो दोस्तों आपको दिखाई दे रहे हैं रोल नंबर ने किया 17/7/2021 को। बाकी आप देख सकते हैं दोस्तों, ऐसे यहाँ पे 832 पे ये भी ख़त्म हो गए हैं। 840 से नेक्स्ट है, और ये है दोस्तों 19/7/2021 को। यानी कि दोस्तों आपकी डेली टाइपिंग हमीरपुर बोर्ड में डेली टाइपिंग आपकी होती रहेगी। तो दोस्तों देख लीजिए। नेक्स्ट दोस्तों, ये रोल नंबर इनकी है 20/7/2021 को। यहाँ पे दोस्तों 378 पर ये भी समाप्त हो गए हैं। और नेक्स्ट है दोस्तों 21 को दोस्तों, शायद संडे होगा, तभी तो यहाँ पे 21 की डेट नहीं है। हाँ दोस्तों, 21 को नहीं है, छुट्टी होगी आपको। 21 को शायद संडे है। उसके बाद है 22 को। तो दोस्तों 22 को ये रोल नंबर है, आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर, देख लीजिए दोस्तों। 23 को ये रोल नंबर है, यहाँ तक 303 तक। एंड 24 को ये रोल नंबर है। अगर दोस्तों मैं फास्ट चल रहा हूँ तो आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं। आप वीडियो को पॉज करके आराम से अपने रोल नंबर को देख सकते हैं कि किस तिथि को आपका रोल नंबर जो वो आपकी टाइपिंग है। एंड आपको दोस्तों टाइपिंग टेस्ट के लिए यदि आपने अभी तक एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं किया है तो आप दोस्तों डाउनलोड कर सकते हैं। कैसे डाउनलोड करना है मोबाइल फ़ोन से अपने, तो मैंने वीडियो बना ली है, आप वीडियो में जाके देख सकते हैं। देख लीजिए दोस्तों, 29/7/2021 को ये स्टूडेंट है, इन रोल नंबर 30 को ये है। एंड देख सकते हैं दोस्तों आप 31/7 को ये है। बाकी तो आप देख सकते दोस्तों अगस्त में 2 अगस्त को। लेकिन दोस्तों ये जो आपके जो ये टाइपिंग होगी 19,000 बच्चा है दोस्तों। 19,000 तो बच्चा होगा, लेकिन कैसा भी टाइपिंग देंगे बहुत स्टूडेंट को ये डाउट रहता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि 19,024 स्टूडेंट हैं, लेकिन दोस्तों 19,024 स्टूडेंट में से बहुत से स्टूडेंट ऐसे होंगे जो कि टाइपिंग टेस्ट देने नहीं आएंगे। क्यों नहीं आएंगे दोस्तों? बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। वे किसी और टेस्ट की भी तैयारी कर सकते, क्या शायद वो किसी और टेस्ट की तैयारी कर रहे हो
और उन्होंने जेईई का टेस्ट भरा दिया था, लेकिन वो क्वालिफाई कर पाए। और उनका जो दोस्तों एम था वे कोई और है, इसलिए वो तब नहीं आ सकेंगे। किसी को दोस्तों कंप्यूटर तो दोस्तों वैसे तो टाइपिंग तो किसी को भी नहीं आती है, मतलब जो मेरे जैसे हैं दोस्तों, जैसे कि मैं हूँ, मैंने भी दोस्तों क्लियर किया है जेईई का, मेरा भी टाइपिंग है 17 को। लेकिन दोस्तों सच बताऊँ तो टाइपिंग जो अब मुझे भी नहीं आती है अभी तक। दोस्तों मैं अभी तक स्टार्ट ही नहीं की है टाइपिंग, 17 को टेस्ट है और मैंने अभी स्टार्ट ही नहीं की है। लेकिन चलो दोस्तों देखते हैं क्या बनता है, और जिस दिन आपके लिए वीडियो बना दी जाएगी कि मेरी टाइपिंग कैसी हुई। लेकिन चले जाएंगे हम ऐसे ही, फिर आपको बता देंगे आके कि दोस्तों क्या वहाँ पे सीन रहता है, और कैसे क्या टाइपिंग के लिए कैसे कितने स्टूडेंट वहाँ पे इकट्ठे होते हैं, और क्या क्या होता है, तो सब कुछ आपको बता दिया जाएगा। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, और दोस्तों बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि दोस्तों आप हमारे आगे आने वाली वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों आप अपने रोल नंबर ध्यान से देख लीजिए। क्या होगा दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को ध्यान से देखोगे तो आपको जो PDF है उसको डाउनलोड करने की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आप लोग अपना रोल नंबर यहाँ पे चेक कर रहे होंगे, और दोस्तों कर रहे होंगे। देख लीजिए 2/9/2021 को ये वाले स्टूडेंट आ चुके हैं। देख लीजिए दोस्तों, अगस्त सितंबर वाले हैं दोस्तों, ये देख सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे डेट है 6/9/2021 को, ये रोल नंबर है। बड़े फास्ट हो रहा है दोस्तों, तो आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। देख लीजिए दोस्तों 9 सितंबर 2021 के ये स्टूडेंट है जो कि आएंगे। इतने स्टूडेंट दोस्तों आपको तो दिखाई दे रहे हैं, लेकिन दोस्तों बस टोटली 10 मिनट का टाइम लगता है। आप दोस्तों हिमाचल के 12 ज़िलों से जहाँ से भी हो, आप सभी को हमीरपुर जाना पड़ेगा। बस दोस्तों 10 मिनट का समय आपका जो आगे दोस्तों फ्यूचर है वो निर्धारित करेगा। 10 मिनट में आप कितनी क्या तरक्की करोगे। दोस्तों अभी आपको मेहनत करना है, अभी आप जब भी आपको टाइम लगता है दोस्तों आप टाइपिंग कर लीजिए। अगर आपके पास PC नहीं है दोस्तों, मेरे पास भी नहीं है, ना ही कंप्यूटर है ना ही लैपटॉप है, और दोस्तों मैंने अभी तक कोई भी टाइपिंग स्टार्ट नहीं की है। लेकिन अभी सोच रहा हूँ दोस्तों कि कीबोर्ड खरीद लूँ और मोबाइल से ही टाइपिंग करूँ। देखते हैं दोस्तों, कल से हम स्टार्ट करते हैं अब टाइपिंग करने, मोबाइल से टाइपिंग करूँगा दोस्तों, और फिर देखते हैं कि टेस्ट में क्या क्या होता है, और उसके बाद पता चल जाएगा। दोस्तों ये है टोटल कैंडिडेट 19,024। तो आई होप दोस्तों कि आपने अपना रोल नंबर देख लिया होगा कि आपकी जो टाइपिंग है ये कब है। 18/9/2021 को लास्ट दिन होगा टाइपिंग टेस्ट का। उसके बाद दोस्तों आपका जो यहाँ पे जो बंदे क्वालिफाई होंगे उनका रिजल्ट बनाया दिया जाएगा, और उनकी जो मेरिट है दोस्तों वो आपके साथ शेयर की जाएगी, और उसके बाद आपकी डॉक्यूमेंटेशन होगी। बस दोस्तों आप वीडियो पर बने, वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों चलिए फिर आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द। तब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।